तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी ठीक ठाक होंगे और सही से होंगे। तो आप लोगों ने हमें बहुत रिक्वेस्ट की कि स्नीजिंग का सेकंड पार्ट बनाएं, तो उसी के लिए हमने ये वीडियो क्रिएट की है, बनाई है कि आज हम सिर्फ इससे हमें स्नीजिंग लानी है और देखना है कि हमें कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। आप लोग की रिक्वेस्ट की वजह से मैं सेकंड पार्ट बना रही हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इससे मुझे स्नीजिंग आती है कि नहीं आती है। चलो स्टार्ट करते हैं, इसे सही से पकड़ लेते हैं। इससे ही लानी है, देखते हैं कितनी देर में आती है और कितनी देर में नहीं आती है। अगर नहीं आती है तो कोई बात नहीं, आ जाती है तो चैलेंज जीत जाएंगे। स्नीजिंग तो नहीं आई पर खांसी आने लगी। आ गई, आ गई वन, आ गई एक, आ गई। तो चलो एक बार और ट्राई करते हैं। एक तो आ गई, वैसे मेरा चैलेंज हो जाना चाहिए, लेकिन फिर भी थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, वीडियो बहुत ज्यादा छोटी हो जाएगी। तो चलो एक बार और कर लेते हैं। और ये दो दो हो गई है, देखते हैं आज कितनी कर पाते हैं। दो हो गई है, दो। थोड़ा खांसी हुई ना, तो हो रहा है। तो चलो फिर से एक बार और करके देखते हैं। तो चलो फिर से एक बार और करके देखते हैं। चार हो गई, चार। ये चार लाइन, चार। कोई मुझे क्राउन पहना है, मैं तो विनर हो गई हूँ। आप लोग ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रहिएगा और अच्छे अच्छे थोड़े चैलेंज सजेस्ट करते रहिएगा। तो चलो फिर से एक बार और करते हैं, पूरी 6 कर लेते हैं, ठीक है। मेरी तो नाक भी निकली आ रही है, मुझे लगे 5 हो गई, ध्यान ही नहीं दिया। 5। पार्टी दो, पार्टी। 5 हो गई, चलो फिर से करते हैं।
तो फाइनली मुझे छः छः छींक आ चुकी है। तो हमने पूरा चैलेंज कर दिया है। अब कोई अच्छा सा चैलेंज सजेस्ट करें कमेंट में। तो कैसी लगी आप लोग को आज की ये चैलेंज वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको मेरी ये चैलेंज वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा। मुफ्त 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 में लाइक करने का कोई पैसा नहीं लगता। और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।